सो हेलो एंड हाय गाइस, जिसको भी मॉडिफाइड रेलवे स्टेशन का लिंक चाहिए जाकर मेरे चैनल को 50 सब्सक्राइबर तक पहुंचा दीजिए। तब तक मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ हमारा मॉडिफाइड रेलवे स्टेशन। आप लोग देख सकते हैं हमारा रेलवे स्टेशन मैंने बहुत मेहनत से मॉडिफाई किया गाइस। 2 घंटे लगे हैं इतने को मॉडिफाई करने में। आप लोग को लग रहा है 5 मिनट का काम है गाइस, 2 घंटे लगे। और गाइस आज ही मैंने बहुत सारी चीज़ें मॉडिफाई की। मैंने कल रेलवे स्टेशन मॉडिफाई किया था और पुलिस स्टेशन। और आज मेरा काम पेट्रोल पंप पे चल रहा है। पेट्रोल पंप आज शाम तक मॉडिफाई हो जाएगा और मैं कल तक इसकी वीडियो भी डाल दूँगा। ओके गाइस, तब तक जाकर फटाक से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वाली वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय गुड बाय गुड बाय।